नमस्कार। अपने आप कफ सिरप लेने से कई कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। हाल ही में भारत सरकार ने बिना डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के इन्हें बेचने पर बैन लगा दिया है। फिर भी ये जानना जरूरी है कि खांसी की दवाई लेते समय क्या क्या सावधानियां बरतें, क्योंकि घर में बचे पड़े हुए कफ सिरप को ले लेना आम बात है। आइए जानें ये 12 सावधानियां। अगर आपको कफ सिरप लेने के बाद ड्राइव करना है या कोई मशीन चलानी है तो सावधान रहिए। एग्जाम से पहले तो बिल्कुल ना लें। कारण ये कि कई कफ सिरप लेने के बाद ज्यादा नींद आ सकती है, कंफ्यूजन हो सकता है, बुजुर्गों में गिरने का खतरा बढ़ सकता है। अगर आपको हाई बीपी या दिल की बीमारी है तो बिना डॉक्टरी सलाह के सिरप न लें। कुछ सिरप दिल की धड़कन को तेज कर सकते हैं, बीपी बढ़ा सकते हैं। अगर आपको डायबिटीज या प्री डायबिटीज है तो शुगर फ्री सिरप ही लेना चाहिए, क्योंकि कई कफ सिरप में काफी मात्रा में चीनी होती है। कफ सिरप ले रहे हो तो अल्कोहल से परहेज रखें, शराब साइड इफेक्ट्स को बढ़ा सकती है। कभी भी बॉटल पर लिखी या डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक से ज्यादा नहीं लेनी है। नापने के लिए उसके साथ मिलने वाला चम्मच बेस्ट रहता है। किसी भी चम्मच से नापने से गलती की संभावना रहती है। एक साथ कई दवाइयां लेने की गलती ना करें। कई लोग कफ, सर्दी, बुखार आदि की दवाइयां एक साथ खुद ही ले लेते हैं। संभव है एक ही दवा अलग अलग नाम से दोहराई जा रही हो, इससे साइड इफेक्ट्स बढ़ सकते हैं। वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज इसे लाइक जरूर करें। कभी भी एक्सपायरी डेट के बाद कफ सिरप का प्रयोग न करें। कफ सिरप को गर्म जगह पर न रखें, गाड़ी में कभी ना छोड़ें। बच्चों की पहुंच से दूर रखें। 4-5 दिन से ज्यादा अपने आप ना लें, डॉक्टर को दिखाएं। डॉक्टर को जरूर बताएं अगर आपको बीपी, हार्ट, डायबिटीज, थायराइड, प्रोस्टेट या ग्लाकोमा की समस्या है। बुजुर्गों, गर्भवती महिलाओं और बच्चों को बिना डॉक्टरी सलाह के कफ सिरप न दें। धन्यवाद।